स्वागत है आप सभी का दोस्तों। अगर आप भी स्मार्टफोन यूज़ करते हैं और आपके पास भी किसी भी बंदे का कॉल आता है तो दोस्तों आप वही पुरानी रिंगटोन सुनकर बोर हो चुके हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने फ़ोन के अंदर वीडियो रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो देखने में बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगती है। अगर आपने ये वीडियो रिंगटोन अपने फ़ोन के अंदर सेट कर लिए और आपके किसी दोस्त या फिर फ्रेंड ने इस रिंगटोन को देख लिया तो दोस्तों आपसे ज़रूर पूछेगा, भाई आपने इस वीडियो रिंगटोन को अपने फ़ोन के अंदर कैसे सेट किया। तो दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन के अंदर वीडियो रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले इस लाइक के बटन को दबाकर वीडियो को लाइक करें, जो बिल्कुल फ्री होता है। वीडियो को लाइक करने के बाद इस शेयर वाले ऑप्शन से वीडियो को शेयर करें और इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। पास आए बेल आइकन को दबाएं, ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। और दोस्तों यहाँ पर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करनी है। यहाँ पर आपको नाइस वीडियो लिखकर या फिर नाइस ट्रिक लिखकर आपको सेंड कर देना है। ज़्यादा कुछ यहाँ पर आपको करना नहीं है। तो दोस्तों आप भी अपने फ़ोन के अंदर वीडियो रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। ऐप आपको कहां से डाउनलोड करना है मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। पहले आप सीख लीजिए कैसे आपको अपने फ़ोन के अंदर वीडियो रिंगटोन सेट करना है। तो दोस्तों जब आप इस ऐप को पहली बार ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा वीडियोस का, तो आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे वीडियोस रिंगटोन आ जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आपको वीडियो रिंगटोन्स मिल जाएगी। मैंने यहाँ पर इसकी आवाज़ कम कर दी है क्योंकि दोस्तों अगर ये गाना बजेगा तो कॉपीराइट आ सकता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वीडियो रिंगटोन है। आपको ये कैसे करनी है मैं आपको अभी आगे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी और नीचे के साइड आओगे यहाँ पर आपको बैकग्राउंड्स मिल जाएंगी। इस पर क्लिक करके कोई भी बैकग्राउंड्स यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। जो सेट करना चाहते हैं उसी पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा कॉल बटन्स का, यानी कि आप यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे कॉल बटन्स आ जाएंगे। तो आपको कौन सा कॉल बटन्स अपने फ़ोन के अंदर लगाना है आपने उसी पर क्लिक करना है। चलिए मैं इसको लगा लेता हूँ। इसी तरीके से आपको भी क्लिक करना है। अब आपको अपने फ़ोन के अंदर ये वीडियो रिंगटोन कैसे लगानी है तो दोस्तों इसी वीडियोस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो वीडियो लगाना चाहते हैं उसी पर आपको क्लिक करना है। चलिए ये वीडियो लगाते दिखाऊंगा मैं आपको, तो आपको उसी पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अभी इसकी आवाज़ कम कर दी है। आपको सेट कैसे करना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेट थीम का, तो आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। पहला ऑप्शन आपको मिलेगा फॉर ऑल कॉन्टैक्ट्स, तो आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सारे कॉन्टैक्ट्स नंबर पर ये वीडियो रिंगटोन सेट हो जाएगी। अब नेक्स्ट बार किसी भी बंदे का कॉल आएगा तो ये वीडियो रिंगटोन आपके फ़ोन में बजेगी, जो सुनने में और देखने में बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगती है। तो दोस्तों अब आपको ये ऐप कहाँ से डाउनलोड करना है, ये ऐप आपको डायरेक्ट प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इस ऐप का नाम है लव मिस वीडियो रिंगटोन। आप इसको डायरेक्ट प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको लिंक इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।